बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बजीज़ एंड बर्ड केयर। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है एग्जीबिशन की पहचान। एग्जीबिशन की पहचान कैसे करते हैं और एग्जीबिशन कैसे होते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आज आपने दुरूद पाक नहीं पढ़ा तो एक दफ़ा दुरूद पाक लाजमी पढ़ लें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको एग्जीबिशन बजीज़ और किंग साइज़ का जो होता है वो डिफरेंस का पता नहीं होता। मैं आज आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। किंग क्या होता है? किंग एग्जीबिशन और जो बजी का क्रॉस होता है उसमें से जो साइज़ निकलता है बर्ड्स का, उसको हम किंग कहते हैं। अगर आप बजीज़ का मेल ले आएँ और एग्जीबिशन की फ़ीमेल ले आएँ तो उनके क्रॉस से जो बच्चे निकलेंगे वो बच्चे होंगे किंग साइज़, उनको किंग कहेंगे। जो ब्लैक आइज़ एग्जीबिशन होता है इसके मुकाबले में रेड आइज़ जो एग्जीबिशन होता है इसकी जो वैल्यू होती है और कीमत होती है वह ज़्यादा होती है। ब्लैक आइज़ एग्जीबिशन की कीमत कम होती है और रेड आइज़ एग्जीबिशन की जो कीमत होती है वो ज़्यादा होती है। ब्लैक आइज़ एग्जीबिशन होता है उसकी जो कीमत होती है वो 2000 से 2500 रुपया वन पीस की होती है, लेकिन जो रेड आइज़ एग्जीबिशन में बर्ड्स होते हैं उनकी जो प्राइस होती है वो तकरीबन एक पीस की 4 से 5000 रुपया होती है। किंग साइज़ और एग्जीबिशन जो बजीज़ होते हैं इनका जो साइज़ होता है आम सिंपल बजी से काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अपना और अपने बर्ड्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।